मैं तरबूज बनकर पेड़ पर चढ़ जाता हूँ। मैं चींटी बनकर पेड़ पर चढ़ूंगा, कोई नहीं ढूंढ पाएगा मुझे। तो मैं क्या बनूं जो छिप सकूं अच्छी तरह? अच्छा, मैं घास बन जाता हूँ। चिंटू के बच्चे, मैं घास बनने वाला था। तुमने मेरा आइडिया चुरा लिया। कल्लू जल्दी बदल जाओ, अभी टीचर आ जाएंगे। कल्लू बदल गए क्या? टीचर आ गए। इस जंगल में सुअर जरूर छोटू ही होगा। तरबूज तो जमीन पर उगते हैं, पेड़ पर कैसे उगेंगे? टीचर, मैं होमवर्क करने जा रहा हूँ। मोटू वाकई तुम ही हो। टीचर, मैं भी होमवर्क करने जा रहा हूँ।